Mr. Chishti, Mr. Kurt Schmidt, my lords, ladies and gentlemen, good afternoon. Thank you for inviting me to speak at this parliamentary event in the UK. My name is Sajid Christopher, president of the Human Friends Organization, which engaged Sumaira Shafiq, the lawyer in the case of Myra Shahbaz. Aged just 14, Myra was abducted at gunpoint close to her home in Medina town near Faisalabad. She was then drugged, gang raped at gunpoint, and a video was recorded. Her abductor blackmailed Myra by threatening her to release the video. He threatened to kill her and her family. He brought her silence. Her abductor forced her to marry him and convert to Islam, all against her will. When Myra's parents tried to get her back, the Lahore High Court astonishingly ruled in the abductor's favor. Myra is a brave girl. She managed to escape from the custody of the abductor after the 2 weeks of the Lahore High Court's decision. She ran away from her abductor and told her story to the police. But although she has escaped from her tormentor, Myra is still not safe. Quite the opposite, her abductor now accuses her of apostasy and has threatened to kill her. The threat of a so-called honor killing is a very serious concern. She is fighting in the courts to get her marriage annulled, but the threats grow as she tries to return to the Christian religion she was forced to renounce. Myra is in hiding. Her neighbors have reported how suspiciously people have been going house to house asking for her. Myra and her family are in grave danger. Their only hope is a new life in a new country. That is the only way to guarantee her safety and her family's safety. I am grateful to Aid to the Church in Need for spearheading a campaign for Myra and her family to be given asylum in the UK. This is a great hope which Myra and her family seek. As president of the Human Friends Organization, working closely with Sumaira, the lawyer of Myra Shahbaz, I ask that the UK grants this request for asylum. Her life and that of her family depend on it. Thank you. मेरा नाम मायरा है। अब मैं आपके सामने खुदा का जिंदा पाक कलाम पढ़ूंगी, ज़बूर 82 उसकी 3rd और 4th आयत। गरीब और यतीम का इंसाफ करो, गमजदा और मुफलिस के साथ इंसाफ से पेश आओ, गरीब और मोहताज को बचाओ, शरीरों के हाथ से उनको छुड़ाओ। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए वैसे बरकत हो। खुदा का शुक्र, आमीन। मेरा नाम मायरा है। 6 माह पहले मुझे दुआ किया गया था, ज़बरदस्ती मेरे साथ निकाह करवाया गया, ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवाया गया, ज़बरदस्ती मुझे ब्लैकमेल किया गया, मुझे टॉर्चर किया गया और मेरे पे ज़बरदस्ती तशद्दुद किया उन्होंने। मुझे धमकियाँ दी जा रही थी, मुझे कमरे में बंद किया गया और मुझे धमकियाँ इस चीज़ की दी गई थी कि अगर तुमने हमारे हक में बयान ना दिए तो हम तुम्हारी फैमिली को कत्ल कर देंगे। मैं शुक्रगुजार हूँ बिशप इफ्तिखार रियाज की, उनके चर्च की, जिन्होंने मेरी बाजियाबी के लिए दुआ भी की और मुझे बाजियाब भी करवाया। मैं शुक्रगुजार हूँ इंटरनेशनल चर्च की और क्रिश्चियन कम्युनिटी की कि जिन्होंने मेरी बाजियाबी के लिए दुआ की। पाकिस्तान में मुझे और मेरी फैमिली को बहुत ज़्यादा ख़तरा है और मुझे और मेरी फैमिली को बहुत ज़्यादा धमकियाँ लगाई जा रही।
मेरी फैमिली और मैं बहुत ज़्यादा खौफज़दा हूँ। अब मैं दुआ करूँगी फराह शाहीन, हुमायूं नस और आरज़ू राजा के लिए जो इस वक्त मुश्किल से गुजर रही हैं। कुदूस कुदूस इन लश्करों के खुदा बरवर के खालिक और मालिक, तेरा शुक्र ते तारीफ ते तमजीद करते हैं। तुझे था, तुझे है, तुझे आने वाला है, तू भला है, तेरी शफ़क़त है, तेरा प्यार निराला है, तेरी वफादारी पुश्तार पुश्ती है। ऐ पर खुद आंदा दुआ मांगते तेरी क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए, पर खुद आंदा अपना दायना हाथ बढ़ाए रखना, तेरी क्लिसिया जहाँ जहाँ भी है पहले खुद आंदा ने छूना, बड़ी बरकत देना। पहले खुद आंदा दुआ मांगते क्रिश्चियन कम्युनिटी की बच्चियों के लिए, पहले खुद आंदा अपना दायना हाथ बढ़ा के उन्हें सेव करना, पहले खुद आंदा अपने परों में छुपाना, अपना दायना हाथ बढ़ाना। ऐ पहले खुद आंदा दुआ मांगती हुमायूं नस के लिए, आरज़ू राजा के लिए, फराह शाहीन के लिए, कि इस वक्त जो भी मुश्किल में मुबतला है पहले खुद आंदा अपने दाहिने हाथ को बढ़ा के शैतान के बंधन को तोड़ के पैर खुदांदा ने आज़ाद कर। तू हर एक काम करने की कुदरत रखता है पैर खुदांदा। दुआ मांगते भी शब इफ्तार उनकी टीम के लिए, उनके चर्च के लिए, उनकी फैमिली के लिए, कि खुदांदा ने बड़ी बरकत दे, हर बरकत से नवाजा पैर खुदांदा। मैं पैर खुदांदा इन तीनों बेटियों की फैमिली के लिए दुआ मांगती पैर खुदांदा, इन्हें हौसला तसल्ली देना पैर खुदांदा, इन्हें बड़ी बरकत देना। मांगते तेरे मीठे रबी जलाल नाम से।